अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब लोग मज़े में होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़े का और बहुत ही टेस्टी, और देखते ही मुंह में पानी आ रहा है, वाह जी वाह। और मैं आज बनाने जा रही हूँ चिकन चटखारा टिक्का, और ये बहुत ही यूनिक स्टाइल में है, और आई होप कि ऐसा आपने कभी ट्राई नहीं किया होगा। तो इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए, कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स और मसाले इसमें ऐड होंगे, उसके लिए आपको मेरी पूरी वीडियो देखना पड़ेगी, और फिर ही आप इस वीडियो का मज़ा ले सकेंगे और इसको बना सकेंगे। और चलें जी, आइए हम देखते हैं कि इसको बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहले जी ये देखें जी, चिकन है हमारा, जिसमें मैंने कट्स लगाए हुए हैं, और ये लेग पीसेस हैं और बोनलेस सारा मिक्स है, और बड़े-बड़े पीस हैं, इन पे कट्स लगा के तो मैंने रख दिया है। और उसके बाद जी ये नमक ऐड कर रही हूँ इसमें, उसके बाद ये सोया सॉस इसमें डाल दिया है, और उसके बाद हम इसमें डालेंगे जी ब्लैक पेपर, और ब्लैक आपने ये सब हस्बे ज़रूरत इसमें ऐड करना है, और ये लहसुन अदरक का पेस्ट है वो भी इसमें ऐड करना है। और ये जी मैं डाल रही हूँ इसमें, और मैंने जी इसको कूट लिया था, और उसमें अब मैंने सूट लिया है। और ये जी आ गई ब्लैक पेपर। तो आप इसमें वाइट पेपर अगर अवेलेबल है तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, लीमू भी ऐड कर सकते हैं, लीमू नहीं है तो सिरका ऐड कर सकते हैं। तो मेरे पास ये चीज़ें अवेलेबल थी, तो मैंने इन सबको ऐड करके और अच्छे से इसको कर दिया है मिक्स, और साथ-साथ मैं वीडियो बना रही हूँ इसलिए मैंने मिक्स होते हुए नहीं बनाई। और उसके बाद ये जी कुछ खड़े मसाले हैं, ये जिसमें ज़ीरा है, अजवाइन है, और सूखा धनिया है, लौंग है, सब्ज़ इलायची है, और दालचीनी है। इसको हमने पीस लेना है। आप इसको ग्राइंड भी कर सकते हैं, और इसको कुट भी सकते हैं। और उसके बाद हम ये सारे जो मसाले हैं, ये दही हमारे पास, और इसमें हम करेंगे इसको ऐड, और चिकन को मैरिनेट करेंगे इन मसालों से। ये हमने डाल दिया, उसके बाद मैंने ब्लैक पेपर और थोड़ी-सी ऐड की है, और ये लाल मिर्च ऐड कर दिया इसमें, और इसको करेंगे अच्छे से मिक्स। और मिक्स करने के बाद हम इसको जो चिकन है उस पे लगा के इसको अच्छे से मैरिनेट करेंगे। और ये देखें जी हम इसमें डाल रहे हैं, और मज़ीद इसका जो टेस्ट है उसको करेंगे दुबाला, और ये बहुत ही मज़े का है। और ये देखें जी मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, और इसको तकरीबन 15 मिनट या हाफ़ आवर तक आपने रख लेना है। और उसके बाद ये हम कढ़ाई में डालेंगे घी, ऑयल जो भी आपके पास अवेलेबल है, वो आपने ऐड करना है, और इसको गरम होने तक हमने करना है। इसका वेट करेंगे हम, और चूल्हे को आपने बिल्कुल हल्की आँच पे रखना है। और ये देखिए जी गरम होने के बाद मज़े से हमने इसमें डाल दिया अपना ये चिकन का पीस, और ये देखिए जी अब हम इसको करेंगे फ्राई। और ये दूजा भी इसमें डाल दिया है जी, मैंने कहा कल्ले का दिल नहीं लगना तो दोनों इकट्ठे ही डाल दूँ। तो इसको हम करेंगे फ्राई। तो आपका जो आग है वो बिल्कुल तेज़ ना हो, हल्की आंच पे आपने इसको फ्राई करना है। और ये देखें जी इसको पलटाने के बाद वाह जी वाह! क्या कलर आया है, और ये देखिए कितना मज़े का लग रहा है। आप देखते ही अभी से मुँह में पानी आ रहा है। और ये देखें जी अच्छे से हो रहे हैं फ्राई, और कलर इनका कितना खूबसूरत है जी, और खुशबू बहुत ही मज़े की आ रही थी। ये हो गए हैं रेडी, और उसके बाद हमारे जो बाकी रह गए थे उनको भी हमने कर लेना है फ्राई। और ये आपने प्यार से हल्के से आराम से पकड़ के और ये प्लेट में डाल देना है इनको। और उसके बाद जो है जो बाकी के पीसेस हैं उनको भी हमने इसमें ऐड करके और कर लेना है अच्छे से फ्राई। तो फ्रेंड्स ये देखें जी हमारे जो बाकी के सारे फ्राई हो गए हैं, और फ्राई होने के बाद हमने इसको कोयले की स्टीम देनी है ताकि टेस्ट में और खुशबू में हो जाए
और इज़ाफ़ा और मज़े किया है। और ये देखें जी, तकरीबन 15 मिनट के बाद आप 5 मिनट भी कर सकते हैं, 15 मिनट नहीं। तो ये देखिए जी, बहुत ही मज़े की खुशबू आ गई और ये कोयले में हो गया है स्टीम। और बाकी का जो प्रोसेस है वो अब हम शुरू करेंगे। तो ये देखिए जी, मैंने मज़ीद इसमें घी ऐड कर दिया है। और आप अलग कढ़ाई में भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसी में ही ऐड किया है ताकि इसमें जो बचा हुआ है वो ज़ाया ना हो जाए। और ये देखिए जी, मैंने मज़ीद इसमें घी ऐड कर दिया है। आपके पास जो भी है वो ऐड कर सकते हैं, आप ऑयल में बना रहे हैं या घी में, जिसमें भी है। तो ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से इधर-उधर कर लेंगे। और अब जो बाकी का काम है वो मैं आपको दिखा दूँ कि ये जो हमारा बाकी की जो पेस्ट बच गई थी वो हमने इसमें जो है वो डाल देनी है। और फिर इसको अच्छे से फ्राई करना है। और ये देखें जी, कितना मज़े का लग रहा है। और ये देखें, अब हमने इसमें इसको फ्राई कर लेना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये देखेंगे इस तरीके की इसकी शेप जो है वो आ जाएगी। और ये बाकी के मसालों में हो रहा है फ्राई। तो ये देखिए जी, हमने इसको ढाँप दिया जब तक ये ड्राई ना हो जाए। और ये देखिए पक के बहुत ही मज़े के हो गए हैं तैयार। और देखा फ्रेंड्स, कितनी इजी रेसिपी है और मज़े की है। अगर आपको पसंद आई है तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी। और ये देखें जी, मज़े का चिकन चटखारा टिक्का हो गया है मेरा रेडी। और आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है। और ये बहुत ही मज़े का है और मैंने टेस्ट किया। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।